हेलो दोस्तों, आज जो है एचपीएससी ने जारी किया है जीओआईटी पोस्ट कोड 939 के लिए टाइपिंग टेस्ट का शेड्यूल। यहाँ आप देख सकते हैं कि रोल नंबर वाइज और नाम के साथ फादर नेम, रोल नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। जिस दिन आपका एग्जाम होगा वो डेट दी हुई है और किस टाइम पे आपको वहाँ पे पहुँचना है वो भी दिया हुआ है। और ये जो टाइपिंग टेस्ट है आपके चलेंगे 22/8/2022 से 9 सितंबर 2022 तक, और काफी कम में दिन रह गए हैं और जल्द ही जो है आपका टाइपिंग टेस्ट शुरू हो जाएगा। इसलिए जो है हमने जो है लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया है टाइपिंग टेस्ट का, उन्हें टाइप कीजिए, उनकी प्रैक्टिस कीजिए। और जीओआईटी पोस्ट कोड 939 एक सुनहरा अवसर है उन कैंडिडेट्स के लिए जिनका सिलेक्शन जो है बाय द वे किसी कारणवश जो है कम नंबर आने की वजह से अगर 817 में नहीं हो पाया तो वो काफी ज्यादा चांसेस उनके बन जाते हैं कि वो 939 में सिलेक्शन ले, क्योंकि आपको पता ही है कि किस प्रकार की परिस्थिति इस टेस्ट के लिए बनी हुई है। 939 के लिए एक सुनहरा अवसर ये है। और फिलहाल अभी के लिए यही अपडेट है स्पोर्ट्स कोर्स से रिलेटेड। आगे कोई भी नोटिफिकेशन अपडेट इस स्पोर्ट्स कोर्स से रहेगी तो हम आपको जरूर देंगे, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, हमें ज्वाइन कर दीजिएगा टेलीग्राम पे। हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।